नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, आगे भी ऐसे ही रहें। तो इस वीडियो में अनबॉक्स करने वाला हूँ और अपना रिव्यू देने वाला हूँ बोट 2-in-1 माइक्रो यूएसबी केबल एंड टाइप सी केबल। इसको मैंने क्रेट के द्वारा मंगाया था और ये 5 से 6 दिन के अंदर डिलीवर हो चुका है और मैंने इसको 2 डेज़ यूज़ भी कर चुका हूँ। तो मेरा एक्सपीरियंस इसके साथ कैसा रहा मैं आपको शेयर करता हूँ इस वीडियो में। ये देखिए बिल, और मैंने इसको 169 रुपीज़ में क्रेट के थ्रू ऑर्डर किया था, जो कि काफ़ी बेहतरीन ऑफर था। चलिए अनबॉक्स करते हैं इसको। ये वारंटी कार्ड है इसका, 2 ईयर की वारंटी आती है इसके साथ। और ये देखो हमारी डेटा केबल, तो इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। ये देखिए आप लोग, मेटल बिल्ट है और ये 1.5 मीटर की है। ये देखिए, इसका अमेजन पर प्राइस है 299 और फ्लिपकार्ट पे 599 रुपीज़ की है। अगर आपको परचेस करना है और इसकी नीड है तो आप ऑर्डर कर सकते हैं अमेजोन से, जो कि 299 रुपीज़ की है। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे दूँगा। ये 1.5 मीटर की है और मेरे ये मोबाइल रेडमी की 20 है, उसको ये चार्ज कर रही थी ओनली 70 मिनट्स में फुल चार्ज हो रहा था मेरा मोबाइल इससे। तो अगर आपको नीड है तो आप ये ज़रूर परचेज़ कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।